दोस्तों भारत में लगभग 50 के आसपास नेशनल पार्क हैं, जिसमें कि कॉर्बेट नेशनल पार्क में ही सबसे ज़्यादा बाघ की संख्या पाई गई है। क्योंकि ये नेशनल पार्क है, एक नेचुरल पार्क है, इसलिए यहाँ पे किसी भी जानवर का दिखना ना दिखना टोटल आपकी लक और चांस पे डिपेंड करता है। हेलो दोस्तों, नई वीडियो में आप लोग फिर से बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है राजीव और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पगमार्क। दोस्तों कॉर्बेट नेशनल पार्क के अंदर पाए जाने वाले वाइल्ड एनिमल्स के बारे में आज आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ। शॉर्ट इन्फॉर्मेशन रहेगी ताकि आप लोगों को एक आइडिया रहे कि वहाँ पे कितने तरीके के एनिमल्स हैं, वो किस किस कैटेगरी में आते हैं और उनके नाम वगैरह क्या है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों वहाँ पे मैमल्स पाए जाते हैं, रेप्टाइल्स की कैटेगरीज पाई जाती है, बर्ड्स पाई जाती है और आपकी फिशेस पाई जाती है। तो सबसे पहले मैं मैमल्स के बारे में बताता हूँ। मैमल्स के वहाँ पे 50 एनिमल्स वाइल्ड एनिमल्स हैं जो ऑन रिकॉर्ड किए गए हैं। मैमल्स मतलब वो होता है जो स्तनधारी होते हैं, जो बच्चों को डायरेक्ट बर्थ करते हैं और वो उनको अपना दूध वगैरह पिलाते हैं। जैसे एलिफेंट्स होते हैं, तेंदुए हो गए, आपका बाघ हो गया। उस कैटेगरी में सबसे नंबर 1 पे आता है कैट फैमिली। कैट फैमिली में जो सबसे बड़ा जानवर होता है वो आपका टाइगर ही होता है, जिसको हम बाघ भी बोलते हैं। उनकी संख्या लगभग 350 के आसपास हो गई है। ये बड़ी खुशखबरी वाली बात है कि कॉर्बेट में इनकी धीरे धीरे जनसंख्या बढ़ती जा रही है। दूसरे नंबर पे आता है आपका लेपर्ड, जिसको हम गुलदार और तेंदुआ भी बोलते हैं। इनकी संख्या लगभग 700 के आसपास है। ये भी टेरिटरी बना के रहते हैं और ये भी आपस में, इनका भी लगभग बिहेवियर टाइगर जैसा ही होता है, बट इसमें एक बेनिफिशियल क्या होता है, ये उससे फुर्तीले होते हैं बाघ के कंपैरिजन में, और ये पेड़ पे भी चढ़ना जानते हैं। इनके पास इतनी पावर होती है कि अपने बड़े इम्पाला या हिरन को भी मार के अपने ऊपर खींच के ले जाते हैं, जिससे ये थोड़ा सेफ रहते हैं ह्यूमन से भी, बाकी ये बाघ से भी सेफ रहते हैं। तीसरे नंबर पे आपका आता है, कम है इंडेंजर्ड एनिमल्स में, यहाँ पे लेपर्ड कैट भी देखी गई है और जंगल कैट भी देखी गई है। बहुत छोटे साइज के होते हैं, इनकी मैं फोटोग्राफ्स आपके साथ शेयर कर देता हूँ। जितनी भी कैट फैमिली होती है दोस्तों, ये टोटल कार्निवोरस होती है, ये केवल मीट पे डिपेंडेंट होते हैं। अब हम बात करते हैं, जो सबसे बड़ा जानवर वहाँ पाया जाता है वो एशियन एलिफेंट्स होता है, जिसको हम हाथी बोलते हैं। उसकी जनसंख्या लगभग वहाँ पे 1100 के आसपास है। एलिफेंट्स जो होते हैं वो ग्रुप में रहना पसंद करते हैं। लगभग वो 20 से 30 के भी ग्रुप में हो जाते हैं। उसकी जो उनका जो लीडरशिप करती है वो एक फीमेल एलिफेंट करती है। एलिफेंट्स के बाद वहाँ पे स्लॉथ बियर भी देखने को मिलता है, छोटे साइज के होते हैं। स्टेप्ड हाइनास भी वहाँ पे स्पॉट किए गए हैं। जंगली शुकर वहाँ मिलते हैं, जिनको वाइल्ड बोर बोल के अलावा आपका वहाँ पे जैकल्स हैं। दोस्तों जैकल्स और फॉक्स में आप कंफ्यूज मत होइए, कॉर्बेट नेशनल पार्क के अंदर लोमड़ियां नहीं पाई जाती, केवल जैकल्स पाए जाते हैं, जिसको हम हिंदी में सियार बोलते हैं। उसके बाद आता है आपका डियर फैमिली के अंदर। डियर फैमिली में वहाँ पे 4 तरीके की डियर वहाँ पे स्पॉट की गई है। नंबर 1 पे आता है आपका चीतल, जिसको हम स्पॉटेड डियर बोलते हैं। वो ग्रुप में रहना पसंद करती है। उनके ग्रुप में लगभग 30 से 50 भी हो सकते हैं, उसमें छोटे बच्चे से लेके मेल भी हो सकते हैं। ये लोग ज्यादा होने की वजह से ये ज्यादा चौकन्ने होते हैं। जितनी आंखें जितनी कान होगी उतनी ज्यादा ये अपने प्रेडिटर से सेफ रहते हैं, और अलर्ट कॉल होने के बाद ये लोग फटाफट डायरेक्शन चेंज करके भाग जाते हैं वहां से। बाकी हिरणों के कंपैरिजन में काफी फुर्तीले होते हैं, जिस वजह से टाइगर और लेपर्ड इनका इजीली शिकार नहीं कर पाते। दूसरे नंबर पे आता है आपका सांबर डियर। सांबर डियर भी एक बहुत बड़े साइज का हिरण होता है। तो ये ग्रुप में नहीं रहते हैं और आपको ये जंगलों में देखने के लिए मिल जाएंगे। टाइगर का पसंदीदा होते हैं, क्योंकि टाइगर अगर एक बार इनकी किलिंग कर देता है तो इनकी बड़ी साइज होने की वजह से आराम से इनको हफ्ते में आराम से इसको खाता रहता है और उसको बार बार मेहनत नहीं करनी पड़ती। थर्ड नंबर पे आता है आपका बार्किंग डियर, जिसको हम काकड़ भी बोलते हैं। बार्किंग डियर की पहचान क्या होती है, उनके माथे पे हल्का सा वी टाइप का डार्क कलर की लाइन बनी होती है, उससे आप पहचान सकते हो। उसके बाद आता है आपका हॉक डियर। हॉक डियर और आपका बार्किंग डियर लगभग देखने में एक ही जैसे होते हैं, लेकिन आप वी मार्क से आप लोग पहचान सकते हो कि कौन सा हॉक डियर है और कौन सा आपका बार्किंग डियर है। और ये सब जितनी भी है, चाहे आपका सांभर ले लो और आपका बार्किंग डियर ले लिया, हॉक डियर, ये ग्रुप में नहीं रहते, या ज्यादा 2 से 3 से होते हैं। केवल चीतल ही ऐसा डियर फैमिली में ऐसा होता है जो आपका ग्रुप में रहना पसंद करता है। इसके अलावा एक और डियर फैमिली में आता है, वो सबसे बड़ा होता है, जिसको हम नीलगाय बोलते हैं, उसका वर्डिंग है, और ये भी ग्रुप में रहना पसंद करते हैं। और लेकिन ये वहां पे उतने नहीं देखे जाते नीलगाय, लेकिन ये भी उसका हिरण की ही कैटेगरी में आते हैं और ये सबसे बड़ा साइज का होता है। उसके बाद सांबर डियर का नंबर आता है। तो ये हो गई डियर फैमिली। उसके बाद आता है यहाँ पे दोस्तों देखने के लिए मिलता है आपको लंगूर्स देखने के लिए मिल जाएंगे और मंकीज देखने के लिए मिल जाएंगे। उसके बाद आपका आता है रैबिट, जो जंगली वहाँ पे खरगोश भी पाए जाते हैं। आप कर लेते हैं रेप्टाइल फैमिली में। रेप्टाइल फैमिली में लगभग 35 तरीके की एनिमल्स पाए जाते हैं वहाँ पे। उसमें से मेन मैं आप लोगों को बता देता हूँ। वहाँ पे आपको पाइथन देखने के लिए मिल जाएगा, कोबरा मिल जाएगा, और आपका क्रोकोडाइल वहाँ पे है, एलिगेटर्स वहाँ पे हैं, और टर्टल्स हैं। उसके अलावा आपको मॉनिटर लेजार्ड्स वगैरह हैं। ये सारी चीजें आपको कॉर्बेट नेशनल पार्क के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। मैं टिकाला जोन से लौट रहा था कैंटर से, तो हमने
बिजरानी जोन के पास हमने पाइथन को धूप सेकते हुए देखा था। तो ये जनरल चीजें हैं जो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगी। तो हम लोग तो लकी थे जो पाइथन हम लोग देख पाए। उसके अलावा आपका आता है मंगूस फैमिली में भी आता है, जिसको हम नेवला बोलते हैं। उसमें एक तो जनरल नेवला जो आप लोगों ने जंगल में नॉर्मली शहरों में भी देखा होगा, और उसमें जो मेन कैटेगरी में आता है वो होता है येलो थ्रोटेड मार्टिन। वो सबसे खतरनाक और सबसे यूनिक टाइप का जानवर होता है। अभी मैं वहां पे मरचुला पे गया था, मरचुला से मैं मनीला तक की ड्राइव करके आया था। वहां मुझे ऑन रोड दिखा था। उसके बिहेवियर के बारे में मैंने थोड़ा सा देखा, तो वो ओमनीवोरस होते हैं। वो घास फूल भी खाते हैं, मतलब शाकाहारी चीजें भी खाते हैं और वो मांसाहारी चीजें भी खाते हैं। इवन वो अपने से बड़े जानवरों को भी मार देते हैं। उसको मैंने मरचुला के पास गाय को खाते हुए देखा था। गाय एक्सीडेंटल मर गई थी, उसको मैंने खाते हुए देखा था। वो और कई सारी फुटेज जो ऑलरेडी वहां पे वायरल हुई थी, उसमें बंदर को भी मार के खा लिया था, हिरन वगैरह को भी मार देता है वो। तो थोड़ा सा आप लोग उससे भी मतलब अवेयर रहिएगा कि वो देखने में बड़ा क्यूट सा होता है, लेकिन होता बहुत डेंजर है। और फिशेस की कैटेगरी मान लें तो वहाँ पे 8 तरीके की फिशेस पाई जाती हैं। उनके नाम और ये आपको स्क्रीन पे शेयर कर देते हैं। वहाँ पे 600 से ज्यादा वहाँ पे बर्ड के स्पेसीज हैं, और उनकी मैं अलग वीडियो बनाता हूँ। उनकी डिटेल्स में ज्यादा नहीं बता रहा क्योंकि वो फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। लेकिन मैं आपको मोटा मोटी बता दूं कि वहाँ पे जो सबसे बड़ी साइज की बर्ड पाई जाती है वो हॉर्नबिल होती है, द ग्रेट हॉर्नबिल होती है। और उसमें 2 तरीके की स्पेशीज होती है। एक ग्रेट हॉर्नबिल जो जिसका येलो कलर का बीक होता है, बड़े साइज का होता है, और एक आता है ग्रे हॉर्नबिल जो थोड़े छोटे साइज का होता है, लेकिन आप फेस से उनको पहचान लोगे कि हॉर्नबिल फैमिली से बिलोंग करता है। उसके अलावा आप किंगफिशर देख सकते हैं, और वहां पे आपको मैगपाई वगैरह देखने के लिए मिल जाएंगे। रूस्टर्स दिख जाएंगे आपको, जिसको जंगली मुर्गा बोलते हैं। इस तरीके के जानवर आपको वहां पे इजीली देखने के लिए मिलेंगे। तो दोस्तों ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड, जो कि कॉर्बेट नेशनल पार्क में आपको जनरली सफारी के दौरान दिख जाएगी। अगर आप लोग और डिटेल में जानना है तो आप लोग वहां पे धनगढ़ी गेट के पास में इंटरप्रिटेशन सेंटर बना हुआ है, आप वहां जाइएगा। 100 रुपीज की टिकट है। वहां पे आपको हर तरीके के जानवरों की आपको फोटोग्राफ्स मिल जाएगी, उनके स्टैचूज दिख जाएंगे। वहां पे उनकी आवाजें कैसी वो सुनने के लिए मिलेगा। वहां 3D मूवीज दिखाई जाती है। तो आप लोग को प्रॉपर अवेयरनेस हो जाएगा कितने तरीके के जानवर वहां पे रहते हैं। तो आप लोगों को इंटरेस्ट आप लोगों के लिए और बढ़ जाएगा कॉर्बेट नेशनल पार्क में। तो होप कि आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बगल में बेल आइकन बन गया है उसको प्रेस कीजिए ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहे। और दोस्तों अगर आप लोगों को थोड़ी सी भी वीडियो हेल्प करी है तो आप लोग उसको लाइक जरूर करिएगा, उससे हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। मैं जा रहा हूँ इस समय सीतावरी जोन के पास में पवलगढ़ गेट है। पवलगढ़ एक्चुअली एक जगह है